रबड़ी जलेबी ले आओ रे। खीर पूरी ले आओ रे। 10-20 परामटे ले आओ रे। 8-10 पिज्जा ले आओ रे। आलू की चाट ले आओ रे। 8-10 दर्जन केला ले आओ रे।  गाजर का हलवा ले आओ रे।  करुआ पानी ले आ रे।  लल्लू लड़ुआ ले आ रे। 10-20 परामटे ले आओ रे। खीर पूरी ले आओ रे। चाय ले आओ रे। जल्दी ले आओ रे। रबड़ी जलेबी ले आओ रे। करुआ पानी ले आ रे। लैपटॉप ले आओ रे। हम भी ऑफिस जाएंगे। बिंदिया क्रीम पाउडर ले आओ रे। हम भी लगाएंगे। एक मोबाइल फोन दे जाओ रे। हम भी फोन चलाएंगे। हम भी फोन पे बातें करेंगे। एक कैरम बोर्ड ले आओ रे। हम भी खेलेंगे। 8-10 पिज्जा ले आओ रे। 8-10 दर्जन केला ले आओ रे। 1 परस ले आओ रे। हम भी लटका के मार्केट जाएंगे। लल्लू एक घड़ी ले आ रे। हम भी टाइम देखेंगे। बूंदी के लड़ुआ ले आओ रे। एक भगोना पाव भाजी ले आओ रे। दादा एक पला पूड़ी और जीरा आलू ले आओ रे। जीजी 8-10 रोटी और टैटी का अचार ले आओ रे। एक भगोना चाउमीन ले आओ रे। 50-60 मोमोज भी ले आओ रे। पापा मोमोज ले आ रे। करुआ तेरी पड़िया खुल गई रे। पकड़ ला रे। एक गैस सिलेंडर ले आओ रे। हम भी चाय बनाएंगे।
लल्लू एक घड़ी ले आ रे, हम भी टाइम देखेंगे। बूंदी के लड़ुआ ले आओ रे। बिंदिया क्रीम पाउडर ले आओ रे, हम भी लगाएंगे। चाचा खेत में जानवर आ गए रे, जल्दी आओ। एक कैरम बोर्ड ले आओ रे, हम भी खेलेंगे। चाची हमारा बच्चा ले आओ रे, दूध पिलाना है। एक कॉपी पेंसिल दे जाओ रे, हम भी दूध का हिसाब लिखेंगे। लैपटॉप ले आओ रे, हम भी ऑफिस जाएंगे। एक मोबाइल फोन दे जाओ रे, हम भी फोन चलाएंगे। हम भी फोन पे बातें करेंगे। बड़ी जलेबी ले आओ रे, आधी बाल्टी पानी भी ले आओ रे। ओ करुआ जल्दी आ रे, खेत में लंगूर आ गए। बुखार आ गया रे, दवाई दे जाओ रे। 50-60 पराठे ले आओ रे। दही और जलेबी ले आओ रे। लाइट चली गई, इन्वर्टर लगा दो रे। हेलमेट ले आओ रे, हम भी बाइक चलाएंगे। आलू की कचौड़ी ले आओ रे। ओ करुआ खीर पुआ ले आ रे, भूख लगी है रे, पानी भी लिया। 25-30 सेब ले आओ चाचा रे, 8-10 कचौड़ी भी ले आओ रे। पानी ले आओ रे, जल्दी ले आओ रे। 50-60 लड़ुआ ले आओ रे, भूख लगी है रे, कोई तो सुन लो रे।